इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? Face in the crowd, you're gonna hear my voice when I shout it out loud. ये क्या है? 哎呦我的妈！ इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। 哎呦我的妈！ सांब सांब रखा दिल भी ससाल तैं। पीछे देखो पीछे। देखिए धर्राएं काट रही है ओम को। ये भैया ओम को, ये भैया ओम को।哎呦我的妈！ तेरे लिए सबको मैं तो डर गई। तो हाँ जी गाइस, वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। न्यू प्रैंक वीडियो आ रहे हैं बहुत ही मज़ेदार। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर फॉलो कर दीजिए। मिलते हैं इस नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा और बाय बाय।